हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेडिसिन न्यूज में। एक ऐसा कफ सिरप के बारे में बताने वाला हूं जिसके इस्तेमाल से आप अपना कफ दूर कर सकते हैं। इसको लेने की तरीका क्या है, इसका साइड इफ़ेक्ट क्या है, हम इस वीडियो में बताने वाला हूं। शुरू से अंत तक वीडियो देखते रहिए। फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं यह है बेनाड्रिल। सर्दी, खांसी, सर्दी और गले में खराश, देख सकते हैं बेनाड्रिल ट्रस्ट बाय डॉक्टर फॉर ओवर 5 years। डेफ्रोहाइड्रोमाइन, हाइड्रोक्लोराइड, एमोनियम क्लोराइड, सोडियम साइट्रेट, एंथोल सिरप। अब देख सकते हैं चिल्ड्रंस टू चिल्ड्रंस टू 5 years, 2 teaspoonful, 2.5 ml, 6 barriers, 1 teaspoonful, 5 ml, our barriers, about 2 teaspoonful, dose to take every 4 hours, not excited। 12 teaspoonful in 24 consulate physician in case causing price of more than 4 days, or if have you have any medical condition or pregnancy or breastfeeding or taking other medication। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं बेनाड्रिल, जो कि बहुत अच्छा कफ सिरप है। इसको लेने की सही तरीका: 2 टीस्पून सुबह में, 2 टीस्पून दोपहर में और 2 टीस्पून रात में लेना है। अगर आप बेनाड्रिल का इस्तेमाल करते हैं तो मछली, नोज़िया, पेट में दर्द, स्टोमक पेन आपको दिखने को मिल सकती है। ये बहुत ही आसानी से मेडिकल स्टोर में मिल जाती है। आप वहाँ से खरीद सकते हैं या परचेज कर सकते हैं। आपने पहले भी इसका इस्तेमाल किए होंगे या नहीं किया होंगे, इसके लिए मैंने वीडियो बनाई है। फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं इसका प्राइस 90 रुपीज़। बहुत ही आसानी से मेडिकल स्टोर में मिल जाती है। आप वहाँ से खरीद सकते हैं या परचेज कर सकते हैं। फ्रेंड्स, हमारे चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि हमारे आने वाले वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँचे। और नए नए वीडियो देखने के लिए लाइक करें, कमेंट्स करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। जय हिंद, जय भारत।